क्या आपने कभी सोचा है, जब आप खांसी की दवा यानी कफ सिरप पीते हैं तो आपके फेफड़ों के अंदर क्या होता है? जैसे ही कफ सिरप आपके शरीर में जाता है, उसके एक्टिव तत्व खून के जरिए पूरे शरीर में फैलने लगते हैं। कुछ ही समय में ये तत्व आपके फेफड़ों और सांस की नलियों तक पहुंच जाते हैं। यहाँ ये दवा गाढ़े बलगम को पतला करने लगती है ताकि वो आसानी से बाहर निकल सके। साथ ही ये सांस की नलियों की सूजन को कम करती है, जिससे खांसी धीरे धीरे शांत होने लगती है। अब जब आप खांसते हैं तो फेफड़े बलगम और गंदगी को बाहर निकाल देते हैं और धीरे धीरे आपकी सांस साफ और आरामदायक हो जाती है।